टनटना। तो हाय गाइस, आज मैं जा रहा हूँ अपने बाइक की सर्विस कराने के लिए। देखिए अब मेरा बाइक भी सब तैयार कर लिया है। तो यहाँ से 150 किलोमीटर दूर है, इसलिए मुझे पहुँचने में कम से कम 1.5 घंटा लग जाएगा। इसलिए गाइस चलिए तो चलता हूँ अभी मैं अपने बाइक सर्विस कराने के लिए। गाइस मैं सर्विस स्टेशन पर पहुंच गया हूं। देखिए ये सर्विस स्टेशन है, इधर ही मेरी बाइक की सर्विस होती है, जो कि हमारे गांव से 30 किलोमीटर दूरी है। देखिए सर्विस स्टेशन है, अभी मैं अंदर जा रहा हूं गाइस। देखिए अंदर सब बाइक सर्विस हो रही है और अभी मैं पानी पीने के लिए जा रहा हूँ। गाइस हमारी गाड़ी फिलहाल अभी धुलने के लिए गई है। देखिए यहाँ पर इसकी धुलाई हो रही है। देखिए ये जाएगी। तो गाइस देखिए हमारी बाइक अब रेडी हो गई है, धुलाई होके अब अंदर जाएगी सर्विस कराने के लिए। स्टार्ट हो गया और हमारी बाइक अभी चढ़ाई नहीं है तो चढ़ाएगी। देखिए गाइस ये हमारी बाइक चढ़ गई है।